दोस्तों, आज यह मुन्ना तरबूज के खेत से तरबूज चुराकर भाग रहा था। तभी उसके पीछे खेत का मालिक दौड़ पड़ता है। ये देखकर मुन्ना के पापा जोर से चिल्लाते हैं, लेकिन मुन्ना नहीं रुकता। इधर मुन्ना घर लाकर तरबूज को चाकू से काट देता है, फिर उसे जूस बनाने वाली मशीन में डालता है और मशीन चालू कर देता है। तभी अचानक मुन्ना खुद ही मशीन में गिर जाता है और गोल गोल घूमने लगता है। ये देखकर पापा घबरा जाते हैं। पापा तुरंत मशीन बंद करते हैं और मुन्ना को बाहर निकालते हैं। फिर उसे कार में बिठाकर अस्पताल लेकर भागते हैं। अस्पताल में मुन्ना उल्टी करने लगता है। दोस्तों, अगर आप लाइक कर देंगे तो मुन्ना ठीक हो जाएगा। जल्दी से कमेंट में अपना नाम बताइए और इस वीडियो को अपने 5 सबसे अच्छे दोस्तों को